आदमी बिल्ली को गोलगेट देता है जिससे नन्ही बिल्ली ब्रश करने लगती है, लेकिन अचानक से उसके मुंह में जलन होने लगती है जिसे देखकर यह बुरा आदमी उस पर हंसने लगता है। इधर नन्ही बिल्ली की हालत और ज्यादा खराब होने लगती है जिसके कारण वह अपना मुंह पानी में डाल लेती है। ऐसा करने से इसे थोड़ा आराम तो मिलता है, लेकिन फिर से मुंह में जलन होने लगती है जिसे देखकर नन्ही बिल्ली भागकर घर की तरफ जाने लगती है, जिसे देखकर नन्ही बिल्ली की माँ घबरा जाती है। आगे देखने से पहले बड़े बड़े सेलिब्रिटी को तो सभी लोग लाइक करते हैं, लेकिन आज देखते हैं कि हमारे लिए अपनी जान से खेलने वाली अपनी प्यारी मम्मी के लिए कौन कौन वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करता है। खैर छोड़ो, तभी मम्मी नन्ही बिल्ली को बर्फ देती है जिससे नन्ही बिल्ली की जलन दूर